बिहार में विधानसभा चुनाव की तारीखों का ऐलान। 6 नवंबर और 11 नवंबर को 2 चरणों में वोटिंग। 14 नवंबर को आएंगे नतीजे। रावी शंखनाथ के बाद बोले बिहार बीजेपी अध्यक्ष दिलीप जायसवाल। नीतीश के नेतृत्व में फिर बनेगी एनडीए की सरकार। तेजस्वी ने कहा परिवर्तन का बिगुल बज चुका है। चिराग पासवान अपने बहनोई अरुण भारती को लड़ा सकते हैं विधानसभा चुनाव। सूत्रों के हवाले से खबर। रोहतास से मिल सकता है अरुण भारती को टिकट। जानलेवा कफ सिरप से बैतूल में 2 बच्चों की मौत। छिंदवाड़ा में अब तक 14 बच्चों की हुई है मौत। पहाड़ों पर बर्फबारी से सुहाना हुआ मौसम। पर्यटकों के चेहरे खिले। जम्मू कश्मीर के गुलमर्ग, सोनमर्ग और गुरेज घाटी में भारी बर्फबारी।